এই আওয়াজগুলোই পাচ্ছি না। তোরা বলছিলিস তোপের আওয়াজ। देखा सीधा निशाना हम लोग थे। फिर बोलता है पिंटू दादा कि इतना जल्दी क्यों चल रहा है? जल्दी करना पड़ता दादा, देखा ये तो छोटा है। ये तो छोटा टूटा, क्या पता है कब क्या हो जाए। और ये बाल नहीं, और ये गुरु है ना।